दाल में कुछ काला है, भटका राजा का मन। रंगी सारन कहीं जादूगरनी तो नहीं। जो घटना घटी कल क्या वो ना हो त्रिपटना का काला जादू कहीं। मेरे सपने में कौन देवी आकर कह गई मेरे कान। देवी दुर्लभ है फिर भी कहीं तो होगा उसका स्थान। रंगी संवरन ने प्रसन्न किया है और उन्हें रखा अपने वश। इसलिए उसके पीछे खड़ी होकर मदद कर रही देवी अवश्य। इस बात से राजा परेशान हो रहा चिंता कुल। सच या भ्रम जानने के लिए था अति व्याकुल। हथियारों के साथ निकला बाहर एक दिन बलराम राजा, लेकर 10 दिनों का भोजन और प्रवास का गाजा बाजा। पक्षी रज जैसे लेश बंद घोड़े की पीठ पर दिया सब कुछ लाद। बाघ जैसे उनके कुत्तों की जोड़ी समवेत गति से करती नाद। न कोई शाही पोशाक ना कोई भी भरतार, सरपट भागा घोड़े को लेकर अकेले बरगढ़ से बाहर। रास्ते में मिले गहरे गवर घने जंगलों की बाट। भटक गया वो रास्ता हो गया भ्रमित उठाट। सरगी सलिहा धरा धमेन बिजहालन मुएद पेड़। गूंथी लताएं डालियां और बांस फुटों की भीड़। सूर्य किरण छू नहीं पाती घने झुरमुटों की गहल। पल्लवित पेड़ों पर लदे भरपूर फल और फूल। सुअर मृग नील गाय धूमसा भर चीतल। पलक झपकते ही भागते उनके दल। पखेरु सरगना घुमटिलुआ मैना तीतर पण का। इस डाली से उस डाली कभी फूद का कभी चहका। चिल घंटों बाग अंपरा की रकिची बुरोल के कांटे पर्याप। दुर्गम पथ पर घोड़े का साहस हो गया समाप्त। खींचतान से चलता घोड़ा छोटी संकीर्ण सुरंग। रकाब अगर छूटी तो राजा नीचे ऊपर तुरंग। जीव लप लपाते जा रहा था घोड़े के पीछे कुत्तों का दल। इस तरह गए बहुत दूर भीतर जंगल। चित्रोत्पला के तट पर घोड़ा दिया अटकाए। दूसरी तरफ जाने का नहीं था कोई उपाय। घोड़े से नीचे उतरा राजा भूखा लसर पसर। डेरा डाला तंबू गाड़ कर देख कर इधर उधर। खूंटे से घोड़े को दिया बांध नजदीक किसी बहरा पेड़। शोवान युगल लगे भमकने तंबू की लेकर आड़। उन्हें सुनकर पास के गांव में भूखा दूसरा कुकुर झुंड। राजा ने लगाया अनुमान होगा पास में चाऊरपुर का मुंड। शाम की हुर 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 बहती शीतल पवन। हवा झोंकों से आती जंगली फूलों की महकन। चित्रोत्पला नदी की लहरें लौटती नाचती नाचती। बीच बीच में लंबी घास हवा से सिर उठाती। टिलटिला पक्षियों की किलकलाहट कंपा देती जंगल झाड़। सूरज डूबा भी अभी नहीं हुआ अंधकार। लहरें गिनने लगा बलराम नदी के इस किनार। दाई तरफ एक बाई तरफ दूसरा कुकुर।
उसी समय एक खरगोश आया कहीं से फुदकते फुदकते, दोनों पैर उठाकर लगा चिढ़ाने राजा को नाचते नाचते। जैसे बाघ के आगे नाच रही हो हिरण, बिल्ली के आगे मूसा या बगुला भगा रहा जरड़ा मछली, जैसे सभी हो पूसा। तेजी से दौड़ा आगे दांत भींचे श्वान युगल, जैसे फाड़ा उन्होंने खरगोश को उसी पल। मुंह फुलाकर खरगोश झपटा, पीछे भागे कुत्ते डर। कम कम पाते जीवन बचाते छिप गए तंबू भीतर। चकित हो गया देख बलराम ऐसा क्या है मंत्र, चूहे को देख कर दो बिल्लियां भागी हो छिन्न छत्तर। ऐसी अनदेखी घटना अनसुनी बात शास्त्रों में भी नहीं लिखी हुई, कितनी अद्भुत घटना आज आँखों के आगे दी दिखाई। कुत्तों की जोड़ी दे रही थी दिखाई, मानो खूंखार लकड़ बग्घा जिसे देखकर बाघ भालू चीता जीवन के डर से जाते भाग। बस एक छोटे से खरगोश को देख डर कर गए छिप, बिल्कुल चुपचाप वे तंबू के भीतर रहे कांप। संदेह जाल में फंसता जा रहा था, राजा नहीं मिल रहा था उसे थलकुल। घटना कुछ ऐसी ही रही थी, लग जैसे हो किसी जादूगर की चाल। अमावस्या की रात धीरे धीरे छा गया अंधकार, उदय हुए आकाश में टिमटिमाते तारे हजारों हजार। झिंगुर झिंकारी कर रही पहरे कान, जंगली जानवरों की गर्जन। चुड़ैल पिशाच भूत बतिया रहे अपनी अपनी जुबान। तंबू भीतर गया राजन, सो गया हो तन। मन में करने लगा मंथन, खरगोश द्वारा कुत्तों का अपमान। पता नहीं कब निद्रा देवी ने लिया उसे अपनी कोल, आंखें बंद कर खर्राटे लेते सो गया राजा भोल। सपने में उसने देखा नदी में हो रही हुलहुली, चकित हो अपनी निगाहें डाली चहुंदिशा धुली धुली। गहरे पानी में एक चट्टान पर चल रही थी दिया बत्ती, कमल आसन पर विराजमान पूर्व चांद जैसी अलौकिक प्रदीप्ति। ये दिया है या कोई और दिख रहा मानो तारा, तारा फूल लगा कर आई कोई क्या स्वर्ग की अप्सरा। चित्रोत्पला की जल देवी क्या परख रही मेरा मन, सिर पर धर दीपक क्या देने आई दर्शन। क्या कृष्ण पत्नी सत्यभामा जिनकी मुकुटमणि चमकती झक झक, सविता से ज्यादा चमकीली जिसका अनोखा नाम है सुमंतक। स्वच्छ पानी में स्नान करने क्या आई देवी उषा, भोर तारे का पहन गहना अपने माथा मणि की वेशभूषा। वो कोई भी हो मुझे पूछने दो, पा जाऊंगा पहचान। अगर देवी है तो कुल देवी रूप में दूंगा पूजा सम्मान। नदी तट पर उतर बलराम, अति साहस और अति विश्वास। मोर पर मोड़ किए पार, नुकीले पत्थरों पर ले दीर्घ श्वास। थर थराई मैं से ना घास बह गया, जमुत लताओं का गुठावा। आदम कद जंगल झाड़ घने झुरमुटों में फैलाते पावा। कोई रास्ता नहीं मिल रहा था उसे, तेजी से आगे बढ़ा हो निर्भया। उस किनारे पहुंच वो हड़बड़ाया, देख केवल पानी की माया। अथाह जल ताल ताल पानी दिखते मगरमच्छों के मुंड, और
के झुंड। भीम जैसे बहादुर राजा ने खतरे की ये एक नहीं मानी, कमर कस जान जोखिम में डालते जिसे कूद गया पानी। तैरते तैरते पहुंचा देवी के सम्मुख, गर्दन तक पानी में हो खड़ा, पूछा हे माता तुम कौन हो, क्यों ले रही मेरी इम्तिहान कड़ा। विष्णु के घर वाली लक्ष्मी हो या शिव की पार्वती, बैकुंठपुर से आई हो वीणावादिनी सरस्वती। नागिन योगिन या अप्सरा गंधर्व या किन्नरी, कहो मुझे क्यों बैठी हो अकेली, हे माहेश्वरी। सेवा या भक्ति नहीं की कभी, फिर भी मुझसे तुम हो प्रसन्न, किस पुण्य फल से आंखों को हो रहे तुम्हारे दर्शन। मैं आपको पहचानने में हूँ असमर्थ, बता दो मुझे अपनी पहचान। इष्ट भाव से आजीवन करता रहूंगा, हे माँ सेवा निश दिन। कर बोली देवी, सुनो है बाबू बलराम, तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न हूँ, बताती हूँ अपना नाम। सर्वशक्तिमान देवी शिव अर्धांगिनी में, स्पष्ट बताती हूँ आई कैसे मैं कौशल में। कैलाशपुर में एक बार उचटा मन हमारा, नंदी से किया एक दिन स्वर्गपुर का दौरा। खुशी से वहाँ के देवताओं ने किया हमारा स्वागत भव्य, इंद्र सिंहासन पर बिठाकर अर्पिता पूजा विधि हव्य। इंद्र शची ने की हमारी पाद पूजा, मान सम्मान मिनती विनती, बोले हे महादेव और महादेवी पार्वती। देवताओं पर दया दृष्टि रखेंगे, हे उमा महेश्वर प्रभु, तुम्हारी कृपा बिना नहीं होगी, स्वर्ग में शांति है विभु। बहुत धूमधाम से मना आनंदोत्सव स्वर्ग की धरा, संगीत पठर की त्रिभंगी, 8-8 अप्सरा। सोने की थाली में शची लाई 7 पारिजात के फूल, बड़ी चाव से रानी ने खोसा उन्हें मेरे बाल। स्वर्ग से हम दोनों लौट रहे थे जब, भगवान ने चुपचाप खेला खेल पता नहीं कब, अपने सिर की खुली जटाओं से तोड़ा एक लांग, 8 टुकड़े कर आकाश से फेंका नीचे भूभाग। अष्टखंड जटा जहां जहां गिरी उस जगह प्रकाशी, अष्ट शंभु लिंग बना देव काशी। नीलजी सारंडा होमगासी मांब भो नमानेश्वर देव गाँव सूरना, 8 जगहों पर पूजा पाते शिव शंकर। मुझे पता चली जब उनकी चालाकी, चालबाज भोलेनाथ, मैंने अपनी बेणी से निकाले फूल, शच के 7 पारिजात। जब शिव नहीं देख रहे थे, मैंने फेंका गगन से तक्षण, 7 जगह गिर कर बने 7 बहनों का स्थापन। 7 बहनों में से मैं हूँ समलेई बड़ी बहन, ये पवित्र गहरे पानी वाला स्थान है मेरा निवास अयन। पाटमेश्वरी मानिकेश्वरी सुरेश्वरी में टिकानी, चंद्रहासिनी घंटेश्वरी 7 बहनों की बहनी। नदी के उस तट ले जाकर मुझे सिमली पेड़ के तलल, शुद्ध हृदय से स्थापित करो कर पूजा विधि निर्मल।
खुश होंगे मेरे सेवक। संगरई छोड़ समलई नाम से चावल भोग चढ़ाएंगे पूजक। तुमसे प्रसन्न हूँ बलराम, जंगल काट बसा एक ग्राम। उस गाँव का दोगे बाबू, मुझसे मिलता जुलता नाम। मैं समलेई हूँ श्री समले, श्री समली। ये कह हो गई अंतर्धान दयामयी माँ समलेई। अचानक राजा बलराम की टूटी नींद उठकर बैठ गया। निचली चोटी देवी की छवि आंखों के आगे आ रही थी कोटि कोटि। उसने देखा सुबह का तारा, खो रहा था धुंधल का भीतर। धीरे धीरे मिट रहा था तिमिर, रोशन हो रहे थे जंगल झाड़।